अस्सलामुअलैकुम जनाब, आज आपको अपना सेटअप दिखाएंगे हम। पूरा असील का अपना जो अपने सेटअप बनाया हुआ है। प्रॉपर शामू रखे हुए हैं हमने, थाई रखे हुए हैं, ठीक है। उसके बाद हमने पकोया बर्ड्स रखे हुए हैं, गेम बर्ड्स रखे हुए हैं, ठीक है। बारी बारी केजेस में आप देख सकते हैं, पूरा सेटअप हमने बनाया हुआ है। ये 4 केजेस इधर बनवाए हुए हैं प्रॉपर। इसके अंदर एक हैन है हमारी शामू की, ठीक है। इसके अंदर हमारे पकोए असील है, वो आपको दिखाता हूँ मैं, ठीक है। वो आपको मैं खोल के केज दिखाता हूँ। ये बर्ड्स देख सकते हैं आप जनाब, ये फाइटर बर्ड्स है, पकोया असील जनाब, पकोया, ठीक है, जो गेम के लिए यूज़ होते हैं, ठीक है। दूसरे केज में हमारे जनाब ये मादी है, फीमेल है जनाब हमारे शामों की, ठीक है जी। ये शामों की फ़ीमेल है, शो कर सकते हैं आप, चेक कर सकते हैं हाइट वगैरह जनाब, साइज़ वगैरह मुर्गी का, ठीक है जी। नेक्स्ट केज है हमारा जनाब, इसके अंदर हमने रखा हुआ है पेयर, ठीक है। ये शामू का पेयर रखा हुआ है इसके अंदर, ठीक है। ये मुर्गे का साइज़ आप देखें, 4 फुट की ये लंबाई है इसकी खुडे की, और जनाब ये देखें, ठीक है, थोड़ी फ़र्क है इसका। उसके बाद इसकी स्टैंडिंग देखें, शोल्डर्स देखें, माशाल्लाह बर्ड का शौक चेक करें। और दूसरी तरफ इसकी मादी चेक करें, इसके साथ जो फीमेल लगाई हुई है उसका आप स्टैंडिंग देखें, हाइट देखें, ऑलमोस्ट मुर्गे के बराबर है, ठीक है जी। अब चलते हैं नेक्स्ट की तरफ जनाब। अगले केज में हमने रखे हुए हैं मिक्स, कुछ पाकिस्तानी असील है, इसमें क्रॉस है शामू का, और कुछ प्योर थाई बर्ड्स है, ठीक है। वो मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ये जो परिंदा है ना, ये प्योर थाई है, ठीक है जी। ये थाई है, ये परिंदा छोड़ के दिखाता हूँ, ठीक है। और जो ये बाकी है फिर ये पाकिस्तानी है, वाइट वाले पाकिस्तानी है, ठीक है। ये भी आपका थाई है, ठीक है जनाब। वो पीछे भी ब्लैक कलर में थाई है। ये वाइट जो दोनों है, ये चारों हैं, ये पाकिस्तानी असील है, ठीक है। इनका क्रॉस है, पाकिस्तानी क्रॉस शामू, ये क्रॉस में शामू के, ठीक है। मियाँ वाली की मुर्गी थी और शामू असील का साथ मुर्गा था, ठीक है। जब आपको देखे चलते हैं अपने मेन सेटअप की तरफ, जो हमारा चिक्स, ये है जनाब हमारा चिक्स का प्रॉपर ब्रूडर बनवाया हुआ है। ये कस्टमाइज ब्रूडर मैंने बनवाया जनाब, खुद ही अपनी मर्जी से मैंने इसके अंदर बल्ब्स के फिटिंग करवाई है, और प्रॉपर इसका साइज़ भी खुद ही मेजर किया है। ये सारा कुछ इसका मैंने कस्टमाइज बनवाया ताकि मैं अपने हिसाब से चिक्स को रख सकूँ। इसके अंदर आपको मिलेंगे 24 चूज़े शामू के, कुछ शामू के हैं, कुछ पैरट बीक के, ठीक है जी। अभी मैं इसको खोलता हूँ, आपको दिखाता हूँ, परिंदों को खुराक डालते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर का सीन। ये जनाब ब्रीक फ्रीज है चूज़ों वाली, ठीक है, जो आप आमतौर पर चिक्स को डालते हैं, यही मैं इनको डालता हूँ, ठीक है। अब इनको डालते हैं और लेट्स सी कि ये कैसे रिएक्ट करते हैं इसके ऊपर। ये देखिए जनाब, ये प्रॉपर हमला हो गया फीड के ऊपर, माशाल्लाह हेल्दी एक्टिव चूज़ें हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं कुछ शामू के हैं, 2 बीच में पैरट बीक के हैं। ये जनाब ये जोड़ा जो है ये पैरट बीक का है, ये वाला जोड़ा, ये जोड़ा पैरट बीक का, और बाकी अपने शामू में सारे, ये सारे शामू, ठीक है। ये पैरट बीक का मेल है, साथ ये फीमेल है पैरट बीक की, और ये मेल है पैरट बीक का, ठीक है। आपको एक पकड़ के दिखाता हूँ जनाब, अगर हाथ आता है तो। ये जनाब माशाल्लाह हमारा पैरट बीक का मेल है, देख सकते हैं क्वालिटी, इसकी टेल देख सकते हैं आप जनाब, इसका फेस देखें माशाल्लाह कैसे गोल, और बिल्कुल जनाब नोक तोते की तरह, ठीक है, तगली से नोक निकल रही है, ठीक है। और कूल फेस माशाल्लाह। इसकी एज तकरीबन 1.5 मंथ से थोड़ी सी ऊपर ही है, ठीक है, 1.5 महीने करीब है, ऊपर नहीं है, 1.5 महीने ही होगी तकरीबन इसकी एज, ठीक है जी। इसको हम यहाँ पे छोड़े हैं, ठीक है। पीछे वो मादी है पैरट बीक की, ठीक है, ये आपको नज़र आ रही है, ठीक है जनाब माशाल्लाह। बाकी ये सारे शामू हैं, ठीक है, ये शामू परिंदे हैं बाकी सारे, ठीक है। इनके में भी कुछ 1 महीने के हैं, कुछ 15 दिन के हैं, कुछ जनाब बिल्कुल छोटे हफ्ते हफ्ते के हैं अभी, ठीक है जी। अब जनाब चलते हैं हमारे नेक्स्ट ब्रूडर की तरफ। इस ब्रूडर में हमने छोटे चिक्स रखे हुए हैं, जिनकी एज तकरीबन अभी 5 to 6 डेज़ है, या 1 वीक है, कुछ की 10 डेज़ है, ठीक है। जिनको सेपरेट रखा हुआ है इधर, इनको अब डालते हैं हम फीड, और आपको दिखाते हैं ऐसे माशाल्लाह ये भी एक्टिव है सारे चूज़े, ठीक है जी। ये देखें जनाब, बीच में रखने भी नहीं दे रहे इसको, अभी भी मुझे लगता है कि चूज़ा नीचे आ गया हुआ है।
ये देखें वो बीच में चला गया। ठीक है, अब थोड़ा दाना हम इस कोली में भी डालेंगे ताकि चिक्स प्रॉपर खा सकें, इसको प्रॉपर रश ना लगे। ठीक है जी, ये देखें आप, माशाल्लाह माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा। फॉर सेल भी हैं कुछ चिक्स शामू के, और आपको मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे दूंगा, आप कांटेक्ट कर सकते। अब आप सोचते होंगे इस डब्बे के नीचे क्या है। इस डब्बे के नीचे जनाब हमारी कुड़क मुर्गी है। ठीक है जी, जो हमने वो जो बाहर आपने पेयर देखा ना शामू का, उसके अंडे इसके नीचे हमने रखे हुए हैं। ठीक है जी, आपको दिखाता हूँ। और एक बुरमे मुर्गी के अंडा रखा हुआ है इसके नीचे, एक बुरमी मुर्गी का अंडा नीचे थाई का। ठीक है, और बाकी वो शामू के अंडे हमने इसके नीचे रखे हुए हैं। इंशाल्लाह ये 3 या 4 दिन के अंदर अंदर हैच होंगे, फिर आपको उसकी वीडियो भी दिखाएंगे जनाब, और आपको बच्चे भी दिखाएंगे, और आपके लिए इंशाल्लाह सेल भी लगाएंगे इन बच्चों के ऊपर। ठीक है जी, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। ठीक है, इसी तरह आप प्यार करते रहें, सपोर्ट करते रहें, वीडियो को लाइक करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, वीडियो को आगे शेयर करते रहें, और आपको हम मज़ीद चूज़े दिखाते रहें। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।